Dear students, this is Miss Urud Javed from the Smart Schools Syed Ahmed Khan Campuses and Golestane Johar Campus. How are you all? Hope you all are fine and doing great at home. I am your biology teacher, and in this video, I will introduce you your new book of biology for class 9th, and I will give you a short introduction to biology. And I'll tell you about life and division and different branches of biology. This is your new textbook of biology for class 9. It consists of 9 chapters. Chapter number 1, Introduction to Biology. Chapter number 2, Solving a Biological Problem. Chapter number 3, Biodiversity. Chapter number 4, Cells and Tissues. Chapter number 5, Cell Cycle. Chapter number 6, Enzymes. Chapter number 7, Bioenergetics. Chapter number 8, Nutrition. And chapter number 9, Transport. इस न्यू बुक्स में कुछ टॉपिक्स तो ऐसे हैं जो ऑलरेडी आप लोग पढ़ चुके हो, और कुछ जो है वो न्यू टॉपिक्स हैं. तो जो आप लोग पढ़ चुके हो उसका मैं शॉर्ट सा रिवीजन आपको दूंगी और न्यू टॉपिक्स में आपको एक्सप्लेन करूंगी. नाउ लेट्स कम टुवर्ड्स द चैप्टर नंबर 1, दैट इज इंट्रोडक्शन टू बायोलॉजी. इंट्रोडक्शन. बायोलॉजी इज अ ब्रांच ऑफ नेचुरल साइंसेस व्हिच डील्स विद द स्टडी ऑफ लिविंग बीइंग्स. It provides knowledge about living organisms which differ from each other in shape, size, composition, etc. Biology kya hai? Biology branch hai natural science ki jo basically deals kar rahi hai living beings ki study ke saath. Biology hamein knowledge provide kar rahi hai living organism ke bare mein, un living organism ke bare mein jo ek dusre se different hai in shape, size and composition. The word biology comes from Greek language, bios meaning life and logos meaning thought or reasoning. ये जो word है biology, basically ये Greek language से आया है, जिसमें bios का मतलब है life and logos का meaning है thought या reasoning. Thus biology meaning study of life. So you can say that the meaning of biology is the study of life. Is life. Life kya hai? Life cannot be defined properly, but on the basis of life processes it can be identified through following functions of living organisms. Life ko hum properly define nahi kar sakte. Zindagi hai, life ka matlab zindagi, but jo life ke processes hain unki basis pe hum life ko identify kar sakte hain through following functions like digestion, respiration, metabolism, movement, growth, development, excretion, irritability and reproduction. ये कुछ functions हैं living organism के जिसके through हम life को identify कर सकते हैं. Divisions and branches of biology. Division of biology. There are 3 major divisions of biology: zoology, botany and microbiology. Biology ke 3 major divisions hain. Number 1 zoology, number 2 botany, number 3 microbiology. Zoology. The word zoology is derived from Greek language zoon meaning animals and logos meaning study or knowledge. It deals with the study of animals. Ye jo word zoology hai, ये ग्रीक लैंग्वेज से आया है, जिसमें जून का मतलब है एनिमल्स और लोगोस का मतलब है स्टडी और नॉलेज. सो वी कैन से दैट जूलॉजी इज द स्टडी ऑफ एनिमल्स. बॉटनी. द वर्ड बॉटनी इज टेकन फ्रॉम ग्रीक लैंग्वेज ब्यूटेन मीनिंग प्लांट एंड लोगोस मीनिंग स्टडी और नॉलेज. बॉटनी भी एक ग्रीक लैंग्वेज से वर्ड लिया हुआ है, जिसमें ब्यूटेन का मतलब प्लांट्स है और लोगोस का मीनिंग स्टडी है. सो वी कैन से दैट बॉटनी इज द स्टडी ऑफ प्लांट्स. माइक्रोबायोलॉजी. इट डील्स विद द स्टडी ऑफ माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म सच एज बैक्टीरिया एटसेट्रा विच कैन बी सीन ओनली विद द हेल्प ऑफ माइक्रोस्कोप. इस ये जो डिवीजन है माइक्रोबायोलॉजी, इसके अंदर हम डील कर रहे हैं माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म से, जैसे कि बैक्टीरिया हो गया. वो ऑर्गेनिज्म जिनको हम सिर्फ माइक्रोस्कोप की मदद से देख सकते हैं वो माइक्रोबायोलॉजी के अंदर आ रहे हैं. ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी.
Modern biology deals with the structure, function and many other descriptions of living things. जो modern biology है वो living things के structure, function और बहुत सारे descriptions के साथ deal कर रही है. Advanced research during the 20th century has led to the division of biology into specialized branches. Some important branches are defined below. जो advanced research चल रही है 20th century के दौरान उसमें जो है biology को बहुत कुछ स्पेशलाइज्ड ब्रांचेस में डिवाइड किया गया है. कुछ आपको यहाँ पर डिफाइन की गई हैं लाइक मॉर्फोलॉजी. इट इज़ आल्सो अ ग्रीक वर्ड. मॉर्फ मीन फॉर्म्स, लोगोस मीन डिस्कोर्स, स्टडी नॉलेज. द स्टडी ऑफ एक्सटर्नल फॉर्म एंड स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिज्म. मॉर्फोलॉजी में हम किस चीज़ की स्टडी कर रहे हैं, किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो एक्सटर्नल फॉर्म या स्ट्रक्चर है. एनाटॉमी, एनाटॉमी भी ग्रीक वर्ड है. एना पार्ट, अप टोम मीन्स कटिंग. द स्टडी ऑफ इंटरनल पार्ट्स ऑफ बॉडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म बाय कटिंग दैम ओपन. किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को कट करके उसके इंटरनल पार्ट्स की स्टडी को हम एनाटॉमी कहते हैं. सेल बायोलॉजी, लैटिन वर्ड इज सेल्स मीन्स कंपार्टमेंट. ग्रीक बायोस लाइफ, लोगोस मीन डिस्कोर्स. द सेल स्टडी ऑफ सेल एंड इट्स ऑर्गेनिक. सेल बायोलॉजी में हम बेसिकली स्टडी और उसके ऑर्गेनिक्स की स्टडी कर रहे होते हैं. हिस्टोलॉजी ग्रीक वर्ड है. हिस्टोस मीन्स टिश्यूज, लोगोस मीन्स डिस्कोर्स. द स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ टिश्यूज ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल, जिसमें हम एनिमल और प्लांट के टिश्यूज के स्ट्रक्चर की स्टडी कर रहे हो, दैट इज हिस्टोलॉजी. फिजियोलॉजी ग्रीक वर्ड है. फिजिस नेचर, लोगोस मीन्स डिस्कोर्स. द स्टडी अबाउट फंक्शन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के फंक्शन को हम डिस्कस कर रहे हैं फिजियोलॉजी के अंदर. टेक्सोनॉमी ग्रीक वर्ड है. टेक्सिस अरेंजमेंट, नोमोस मीन्स नेम. द स्टडी ऑफ द रूल्स प्रिंसिपल्स ग्रुपिंग द एंड नेमिंग द लिविंग ऑर्गेनिज्म. जिस तरह से लिविंग ऑर्गेनिज्म को ग्रुपिंग या नेमिंग दी जा रही है, जिस रूल और जिस प्रिंसिपल पर दी जा रही है, उसकी स्टडी हम टेक्सोनॉमी में कर रहे होते हैं. जेनेटिक्स ग्रीक वर्ड. जेनेसिस डिसेंट ऑरेंज ऑरिजिन. द स्टडी ऑफ हेरिडिटी, दैट इज ट्रांसफरिंग ऑफ करेक्टर फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग. हेरिडिटी की स्टडी वो करेक्टर्स जो आपके पेरेंट्स से आपको मिले हैं या पेरेंट्स से उसके ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर हुए, इसकी स्टडी को हम जेनेटिक्स कहते हैं. डेवलपमेंटल बायोलॉजी. इट इज़ ऑल्सो अ ग्रीक वर्ड. एम्ब्रायन means embryo, logos means discourse. The study of formation and development of embryo, वो study जिसमें हम embryo की formation या development को study कर रहे हों. Environmental biology, the study of relationship between living organism and non-living factors of environment and their effect on each other. वो study जिसके अंदर हम relationship को discuss कर रहे हैं between लिविंग ऑर्गेनिज्म और जो इन्वायरमेंट के नॉन लिविंग फैक्टर हैं उनके दरमियान क्या रिलेशनशिप है और उनका एक दूसरे पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है. पैलियंटोलॉजी ग्रीक वर्ड. पैलियोस मीन्स एंशियंट, ओंटोस मीन्स बीइंग, लोगोस मीन डिस्कोर्स. द स्टडी ऑफ रिमोट पास्ट ऑर्गेनिक लाइफ विद द हेल्प ऑफ फॉसिल्स. वो उस लाइफ की स्टडी जो पास्ट में गुजर चुकी है विद द हेल्प ऑफ फॉसिल्स के हेल्प के थ्रू जो स्टडी हो रही होती है, दैट इज पैलियंटोलॉजी. Biotechnology, the study about techniques for manipulation of gene to bring the changes in structure and location of genes to achieve desirable characters is called biotechnology. उन techniques की study जिसमें आप gene को manipulate कर सकें और ताकि आप manipulate करके genes में जो है वो structure के अंदर changes ला सकें या आप genes की location change करके अपने desirable characters जो हैं वो achieve कर सकें, उसको हम biotechnology कहते हैं. सोशियोबायोलॉजी, लैटिन वर्ड सोशियर, टू एसोसिएट. द स्टडी ऑफ सोशल बिहेवियर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, दैट इज इंटरेक्शन बिटवीन देमसेल्फ. लिविंग ऑर्गेनिज्म के सोशल बिहेवियर की स्टडी, मतलब कि वो आपस में एक दूसरे से किस तरह से इंटरेक्ट करें, दैट इज सोशियोबायोलॉजी. पैरासिटोलॉजी ग्रीक वर्ड पैरा अप. द स्टडी ऑफ पैरासाइट्स, पैरासाइट्स की स्टडी को हम पैरासिटोलॉजी कहते हैं. फार्माकोलॉजी ग्रीक वर्ड है. फार्माकोन मीन्स ड्रग. द स्टडी अबाउट एक्शन ऑफ ड्रग्स, ड्रग्स के एक्शन की स्टडी को हम फार्माकोलॉजी कहते हैं. मॉलिक्यूलर बायोलॉजी
द स्टडी ऑफ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल विच कॉन्स्टिट्यूट सेल एंड इट्स ऑर्गेनेल्स. उन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल की स्टडी जिससे सेल और उसके ऑर्गेनेल्स जो हैं वो बन रहे हैं, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी कहलाती है. सो दीज आर द सम टॉपिक्स, दीज आर द ब्रांचेज ऑफ बायोलॉजी जो कि एडवांस रिसर्च के बाद बनी है. 15 ब्रांचेज हैं ये, एंड आई होप दी ऑल ब्रांचेज आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू. प्रीवियस हमने 13 पढ़ी थी, अब न्यू बुक में आपके पास 2 ही एडिशन हो गई है, तो 15 ब्रांचेज आपके पास आ गई हैं. आई होप दैट इज अंडरस्टूड टू ऑल ऑफ यू. नाउ लेट्स कम टूवर्ड्स द समरी ऑफ टूडेज वीडियो. Biology deals with the study of living beings. Life can be identified on the basis of certain processes. Biology can be divided in 3 major divisions. Advanced research during the 20th century has led to the division of biology into specialized branches. That's all for today. I hope everything is clear to all of you. Stay home, stay safe. Allah Hafiz.